लैपटॉप का कीबोर्ड कैसे चेक करें। सबसे पहले हम लैपटॉप में यहाँ से नेट को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद में हम गूगल क्रोम पे जाएंगे। गूगल क्रोम पे जाने के बाद में गूगल क्रोम से ही हो ये हमारा गूगल क्रोम ओपन हो चुका है। अब इसमें लिखेंगे कीबोर्ड टेस्ट। ये कीबोर्ड टेस्ट की जो फर्स्ट वेबसाइट आ रही है इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। यह हमारा कीबोर्ड टेस्ट यूटिलिटी डाउनलोड हो चुका है। इसमें हम देखेंगे जैसे ही हम यहाँ से कट करेंगे एड्स आ चुके हैं। ये देखो, यह हमारा पूरा कीबोर्ड आ चुका है। अब जैसे ही हम यहाँ से प्रेस करेंगे ये वाले आइकन्स ये जो दिख रहे हैं आपको, ये देखो, प्रत्येक की अगर कोई की काम नहीं करेगी तो वो बटन वाइट रह जाएगा। इस तरीके से हम अपना कीबोर्ड टेस्ट कर सकते हैं। कभी भी आप किसी भी दुकान पे लैपटॉप लेने के लिए जाते हो तो सबसे पहले इस तरीके से पूरा कीबोर्ड चेक कर सकते हो कि भाई कौन सी की चल रही है, कौन सी की नहीं चल रही है। इस तरीके से हम अपना कीबोर्ड टेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद। हमारी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।